जय श्री राम दोस्तों, हर हर महादेव सभी को। तो आपका भाई पहुंच गया सुबह सुबह खेतों में। और ये देखिए खेतों का काम जो है ज़ोरों शोरों से शुरू हो चुका है दोस्तों। यहाँ पे ये देखिए एक गोबर की खाद लेके जा रहे हैं खेतों में। और यहाँ पे भी आलू लगा दिए आज। अभी एक खेत और है ऊपर, उसमें भी लग गए आलू। अभी थोड़ा लेट हो गया दोस्तों हम आलू लगाने में। आलू का टाइम क्योंकि हो चुका है, आलू लग गए हैं आज। अभी ऊपर जो है राजमा मक्की का टाइम शुरू होने वाला है। हफ्ते के अंदर अंदर जो है राजमा और मक्की भी बीज दी जाएगी। तो स्वागत है दोस्तों आप सबका मेरे एक और न्यू ब्लॉग में। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे महादेव की दया से, और मैं भी बढ़िया हूँ दोस्तों। और ये देखिए अभी नज़ारे सुबह के। आज थोड़ा लेट हो गया दोस्तों, खेत को गया था तो अभी 9:05 आ चुके हैं। अभी दुकान खोली है जस्ट मैंने। और मौसम देखिए आज कितना सुहाना मौसम है, पूरा आसमान साफ़ है। आज धूप निकली है बहुत ही बढ़िया। हर हर महादेव दोस्तों, हर हर महादेव। दर्शन कीजिए। जय हो शिव शंभू की। देवादिदेव महादेव, जय बाबा मणिवेश। तो भी चलते हैं दोस्तों, मैं जा रहा हूँ बरमोर तक, थोड़ा काम है मुझे। आपको दिखाते हैं आगे नज़ारे बरमोर साइड के। फाइनली दोस्तों आज पहुँचा हूँ मैं बरमोर में। और ये खोल दिया हमने यहाँ पे, शोकर भर के लगा दिया दोबारा से। तो चेंज ही करवाने पड़ेंगे कुछ टाइम के बाद, थोड़ी हालत इनकी ख़राब हो चुकी है शोकर की। ऑयल फिल्टर चेक हो रहा है अभी। बुरा हाल है ना साला गुरु यो देखो ला गुरु जी कैसा है बुरा हाल से रहा है। ये देखो दोस्तों मेरे ऑयल फिल्टर की हालत देखो। यहाँ पे नए लगवाते हैं ऑयल फिल्टर भी। ये आ गया दोस्तों हमारा नया ऑयल फिल्टर। लगाओ भाई लगाओ। तो दोस्तों आपका भाई आए बरमोर और आपको 84 टेम्पल के दर्शन न करवाए, ऐसा तो हो नहीं सकता। और दर्शन कीजिए आप। हर हर महादेव। दोस्तों ये चीज चेक करो आप, ये देखो ये मेरा फुटरेस्ट है बाइक का राइट साइड वाला। अभी बेल्टर की दुकान पे खड़ा हुआ हूँ, यहाँ पे भाई है नहीं कोई, तो इसको सोच रहा हूँ मैं बेल्ट करवा लूँ। एक यहाँ पे बस एक दो बेल्ट लगेंगे बस हो जाएगा ये। बाकी मौसम देखिए दोस्तों, टाइम हो चुका है अभी 2:40 आ चुके हैं। और अभी तक बरमोर में ही हूँ मैं दोस्तों। ये देखिए काले बादल छा गए हैं इस साइड पूरी तरह से, ये देखिए। और ये रहा सामने हमारा हड़सर वाला व्यू। ये जो पहाड़ी है आपकी, इस पहाड़ी के पीछे हड़सर है। और ये रही सांदी लोकेशन जो है हमारी, सांदी, जहाँ से कई बार मैंने आपको यहाँ के नज़ारे दिखाए हैं बरमोर साइड के। और काफ़ी ज़्यादा जो मौसम ख़राब हो गया है अभी। तो दोस्तों टाइम हो गया है, 6 बज चुके हैं। और आपकी जो बस है वो भी आने वाली है, कुप्ती वाली जो है HRTC जाती है शाम को। और अभी देखिए मौसम की कंडीशन। मैं भी घर में पहुंच गया, आप भी पहुंचा हूँ जस्ट दोस्तों बरमोर से। काफ़ी लेट हो गया हूँ मैं भी। तो मेरा ये छोटा सा ब्लॉग अगर आपको अच्छा लगा हो दोस्तों तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना और फॉलो भी कर देना दोस्तों। मिलते हैं फिर अगले ब्लॉग में। जय श्री राम, हर हर महादेव।